तुम्हारा कार्ड बना हुआ है ना मजदूरी का? हाँ ये सीपी शाइन है BS6 नई गाड़ी है। इसमें टाइपिंग में आवाज़ होता आ रहा ना। इसका अपन ने टेस्नर खोले। इसके टेस्नर में जो है ये स्प्रिंग छर्रा गिर गया। दिख रहा बोलो बोलो। ये टेस्नर अपन टेस्नर चेंज करके देखते हैं। इसका टाइपिट का आवाज़ बंद हो जाएगा पूरा टक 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 टक। हाँ इसको लगाते हो तो ठीक है। लगाना कैसा उसको? पहले रॉड लगाने का। हाँ स्प्रिंग हाँ ये ऐसा लगाने का। इसमें वाइसर पित्तल का हाथ में बोल्ट स्प्रिंग के साथ ऐसा टाइट कर देंगे। हाँ हाँ इसको पूरा टाइट कर देने का फुल। एलन की लगती है उसको? इसको एलन की लगती है कितने नंबर की? 8 की। 8 नंबर की एलन की। इसको फुल टाइट कर देंगे। टाइपिट कवर लगा देने का। हेड इसमें रबड़ की पेजिंग बरोबर लगानी है। अरे क्या हुआ? रबड़ की पेजिंग लगानी है बरोबर। ये जो ऑयल लीक मारता है। हाँ हाँ उससे मतलब ऑयल नहीं आता बाहर है ना? हाँ ये उसमें ऑयल नहीं आता। सोल्यूशन नहीं किया उसको? नहीं सोल्यूशन नई गाड़ी है ना। हाँ उसको नई भी सोल्यूशन लगा चाहिए। हाँ सोल्यूशन लगाने का काम नहीं उसको नई गाड़ी। सोल्यूशन लगाने ठीक है ठीक। ये चारों तरफ से भरो बैठी पेजिंग। पेजिंग चारों तरफ से भरो बैठी। हाँ इधर से दिखा था ना इनको। एक मिनट इधर से बैठी नहीं बराबर। बहुत बुरी है कराई चल। हाँ हाँ ये स्पीकिंग लगा दी अपन ने पूरी। ये मतलब एक गाड़ी की जो पैकिंग थी वो हाँ, सटक गई थी। ये सटक तो गई। हमने उसको फिर से बाहर निकाला और उसको पैकिंग अच्छे से लगाया। और ये हाँ इसको एक मिनट था। इंजन को लगा दी थी। ये लग गया है। हाँ अब इसके लटा लगाने की 10 नंबर के। हाँ 10 नंबर के। मशीन दस से रील ले गई। मशीन अरे भाई नहीं गई रे। हाँ ये इसको फुल टाइट कर देने का। टाइट कर देनी सारा सारा। अगर ये ढीला रहा तो लीक मारता है। हाँ तो ये इसको आराम आराम से करने का। हाँ इसको आराम से टाइट करने का, नहीं तो नट स्लिप हो जाएगा। दोनों तरफ से ये एक तरीका। दोनों तरफ से सही है। अब लग गए बड़े बड़े टॉर्च। हाँ चालू कर रहे हैं। समझे आपने? नहीं चालू करने हो जाएगा। ठीक है फिर गाड़ी की लेनी छुट्टी। हाँ ये 6 गाड़ी। हाँ ये तो BS6